Zoha, tell me the answer. He had playing cricket. Very good, Zoha. He had been playing cricket for 1 hour. Correct answer. Now the last one, jo bacha wo last one. Okay, last one is easy always. Past continuous tense. Gauss. He was playing cricket. Do you get me? Let's move on. So we are done with present tense and past tense. Now, which tense is remaining? Future tense. Okay, first one, future simple tense. Okay, we yehi padh liye apan log. Kab padhe? Class number 15 mein ho gaya ye bhi. You can go and watch. Class 15 ke akhir mein padhe the ye topic. Kyunki easy bhi topic hai. He will go ki. So class 15 ke last mein we discuss this topic. Now, repeat after me. Future simple tense. He will play cricket. He will play cricket. Wo cricket khelega. Future simple tense. He will play cricket. वो क्रिकेट खेलेगा. नेक्स्ट फिशर. फिशर कंटिन्यूअस टेंस. ही विल बी प्लेइंग क्रिकेट. वो क्रिकेट खेल रहा होगा. ही विल बी प्लेइंग क्रिकेट. वो क्रिकेट खेल रहा होगा. नेक्स्ट फिशर परफेक्ट टेंस. ही विल हैव प्लेड क्रिकेट. वो क्रिकेट खेल चुका होगा. फ्यूचर परफेक्ट टेंस. ही विल हैव प्लेड क्रिकेट. वो क्रिकेट खेल चुका होगा. लास्ट वन फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस. ही विल हैव बीन प्लेइंग क्रिकेट फॉर 1 hour. इट इज कंप्लीटली हाइपोथेटिकल. अंदाजा आता है. और टेंसेस में लास्ट के दो बहुत कम इस्तेमाल में आते हैं. फ्रीक्वेंटली यूज जो है 1 to 10 ही से हो. लास्ट के टू वी रेयरली यूज देम. ओके, फॉर द सेक ऑफ लर्निंग वी आर डिस्कसिंग देम हियर. बट डोंट बी वरीड अबाउट द लेंथ ऑफ सेंटेंस एंड कब यूज करते हैं सर इतना लंबा. ओके, आई एम टेलिंग यू विद ग्रेट अथॉरिटी वी डू नॉट यूज देम मच. ज्यादा इस्तेमाल नहीं करते उसका. ज्यादा सिंपल टेंस यूज करते हैं हम. सिंपल प्रेजेंट, सिंपल पास्ट, सिंपल फ्यूचर. ओके, तो वो टेंस ज्यादा इस्तेमाल, ये कम इस्तेमाल होते हैं. Okay. Future perfect continuous tense. He will have been playing cricket for 1 hour. वो एक घंटे से क्रिकेट खेल रहा होगा. Okay. Now have a look at it and be ready for that quiz. Have we been getting all the correct answers? Almost wrong. Are they confused? See, don't get confused. These are not new topics for you. We discussed them. Most of them we discussed in our previous classes. As I told you, we cannot learn all tenses in single class. It is not humanly possible. It is not humanly possible because it is a very vast topic. Chaliye bhai, let's proceed for the quiz. Now here, very easy. Again, you need to identify the tense name. A sentence is given. Then tell me the tense name. He will have been playing cricket for 1 hour. What tense is it? Tell me the tense name only. He will have been playing cricket for 1 hour. Yeah, time up. Samir. Future perfect continuous tense. Okay. Future perfect continuous tense. Next. He will be playing cricket. Yeah. Sagarayan. Future continuous tense. Very good. Next. He will have played cricket. He will have played cricket. Future perfect tense. Very good. Future perfect tense. Now the last one. It would be simple only. Okay. He will play cricket. Future simple tense. Are we done? Yes. Are you getting confused? Because I know it is sometimes confusing. Because you have a minute difference. फर्क थोड़ा आता, टेंस का नेम चेंज हुआ था आपका. ओके, सो इसीलिए आई एम टेलिंग यू डोंट वॉच इट फॉर वंस ओनली. वॉच इट टू टाइम्स, थ्री टाइम्स, व्हाट एवर द होमवर्क इज बीइंग गिवन टू यू, वो भी करिए आप. और ये पूरे नोट्स बनाइए. ओके, देन ओनली यू कैन अंडरस्टैंड. जस्ट मियरली बाय वॉचिंग वन टाइम, एक बार देखने से कुछ भी नहीं आता. ओके, चलिए भाई. नाउ अब तक जो हम पढ़ रहे थे ये ही था. ही क्या है? अच्छा, अगेन सब्जेक्ट मीन्स अ डूअर ऑफ एन एक्शन. आई थिंक इट वॉज इन क्लास 4 में पढ़े थे हम इसको. क्लास 4 में था कि सब्जेक्ट किसको बोलते हैं. देयर वी लर्न सिंगुलर सब्जेक्ट, प्लूरल सब्जेक्ट पढ़े थे हम. आई, यू, वी, दे प्लूरल सब्जेक्ट है और ही, शी, इट क्या है? सिंगुलर सब्जेक्ट है.
तो जितना आप तक पढ़ रहे हैं पेपर ही का आया, तो ही क्या है, इज इट अ सिंगुलर सब्जेक्ट और प्लूरल सब्जेक्ट? सिंगुलर सब्जेक्ट है ना, सो विल डिस्कस, विल डू वन मोर टेंस चार्ट विद प्लूरल सब्जेक्ट। ओके, प्लूरल मतलब क्या है, आई लाइए या फिर यू या वी या दे। ओके, सो आई सिलेक्टेड वी, वी प्ले क्रिकेट। अगेन वही रिपीट कर रहे हैं, प्रेजेंट टेंस रिपीट कर रहे हैं। ओके, व्हाट टाइम इज इट? नहीं, क्लास टाइम 30-40 मिनट्स। ओके, वी विल क्विकली रैप इट अप बिकॉज वी डिस्कस्ड इट, अभी कह रहे थे अपन क्विज करेंगे बस, खाली थीसिस पढ़ लेंगे अपन। चलिए, प्रेजेंट सिंपल टेंस, वी प्ले क्रिकेट, हम क्रिकेट खेलते हैं। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, वी आर प्लेइंग क्रिकेट, हम क्रिकेट खेल रहे हैं। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, वी हैव प्लेड क्रिकेट, हम क्रिकेट खेल चुके हैं। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, वी हैव बीन प्लेइंग क्रिकेट फॉर वन आवर, हम एक घंटे से क्रिकेट खेल रहे हैं। सेम है, वहां पे ही था, यहां पे वी है बस। ओके, लेट्स हैव अ क्विज क्विकली ऑल ऑफ यू। नाउ अगेन आइडेंटिफाई द टेंस नेम, वी हैव प्लेड क्रिकेट, टेल मी द टेंस नेम, वी हैव प्लेड क्रिकेट। ओके, लेट मी गिव यू सम टिप्स। भाई जब टेंसेस के नेम्स वगैरह आ रहे ना, सिंपल रहा तो कुछ भी नहीं आता। देखिए, फर्स्ट में जो सिंपल है, वी प्ले क्रिकेट, ना हैव आ रहा, ना इज आ रहा, ना आईएनजी आ रहा, ना बीन आ रहा, सिंपल है। तुम क्या बोलते हो उसको? सिंपल टेंस। कंटिन्यूअस अभी भी आएंगे तो आईएनजी आएगा, प्लेइंग कंटिन्यूअस वाला। ओके, समझ में आया आपको? परफेक्ट जब आएंगे तो हैव आएगा। ध्यान रखिए आप, सिंपल में नथिंग कम्स, कंटिन्यूअस में आईएनजी आएगा, परफेक्ट में हैव, हैज और हैड, एनी वन कैन कम, तीन भी आ सकते हैं डिपेंडिंग ऑन सब्जेक्ट और टेंस, हैव और हैज, हैड तीन भी आ सकते हैं। अब जब परफेक्ट कंटिन्यूअस आएगा तो हैव भी आएगा और आईएनजी भी आएगा। लास्ट में देखिए आप, हैव भी आया और आईएनजी भी आया, बस ये ध्यान में रखिए आप। सिंपल में कुछ भी नहीं आता, कंटिन्यूअस में आईएनजी आता, परफेक्ट में हैव, हैज और हैड आता, परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में हैव, हैज, हैड के साथ ing आता, कंटिन्यूअस वाला है ना। नाउ एवरीथिंग इज सिंपल अगेन, वी हैव प्लेड क्रिकेट, क्या है ये? ओके, वेरी गुड, क्या है? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। ओके, नेक्स्ट वन। ओके, वील डू अवे विथ ब्रिस्कली, चेसेस कर लेंगे अपन। ओके, नाउ यू जस्ट टेल मी ओरल आंसर्स। वी हैव बीन प्लेइंग क्रिकेट फॉर वन आवर, व्हाट्स द आंसर? प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। नेक्स्ट, वी प्ले क्रिकेट, प्रेजेंट सिंपल टेंस, नथिंग। ओके, लास्ट वन, वी आर प्लेइंग क्रिकेट, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। ओके, ये वी का प्रेजेंट टेंस हो गया। नाउ वी पास्ट टेंस, पास्ट सिंपल टेंस, वी प्लेड क्रिकेट, हम क्रिकेट खेले, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, वी वर प्लेइंग क्रिकेट, हम क्रिकेट खेल रहे थे, पास्ट परफेक्ट टेंस, वी हैड प्लेड क्रिकेट, हम क्रिकेट खेल चुके थे, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, वी हैड बीन प्लेइंग क्रिकेट फॉर वन आवर, हम एक घंटे से क्रिकेट खेल रहे थे। ओके, टेस्ट टाइम एंड इट्स ओरल टेस्ट अगेन। यूसरा, यू टेल मी द आंसर, द फर्स्ट वन। ओके, टेंस नेम है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, टेल मी द सेंटेंस। वेरी गुड, वी वर प्लेइंग क्रिकेट। ये मुश्किल था नहीं ऑनलाइन स्टूडेंट्स के वास्ते? ओके ओके, वी विल डू वन थिंग, ऑनलाइन स्टूडेंट्स टाइप द आंसर्स। पास्ट कंटिन्यूअस टेंस क्या होता है लिखिए आप, यू ऑल्सो। आइडेंटिफाइंग द टेंस नेम इज इजी, बस राइटिंग द सेंटेंस इज बिट डिफिकल्ट। सो राइट द सेंटेंस, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस क्या आएगा? Yes, house, what's the answer? Very good, we were playing cricket. Next, past perfect continuous tense. Past perfect continuous tense. Very good, we had been playing cricket for 1 hour. Great answer. Now third one, past simple tense. Tarannum, past simple tense. We played cricket, very simple. We played cricket. Last one, past perfect tense. Muskan, past perfect tense. We had played cricket. Okay? Now, let's move on. Future tense. Last one.
फ्यूचर सिंपल टेंस वी विल प्ले क्रिकेट, हम क्रिकेट खेलेंगे. फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस वी विल बी प्लेइंग क्रिकेट, हम क्रिकेट खेल रहे होंगे. फ्यूचर परफेक्ट टेंस वी विल हैव प्लेड क्रिकेट, हम क्रिकेट खेल चुके होंगे. फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस वी विल हैव बीन प्लेइंग क्रिकेट फॉर वन आवर, हम एक घंटे से क्रिकेट खेल रहे होंगे. ओके नाउ क्विज अगेन, वेरी सिंपल, टेल मी द टेंस नेम उजैर क्विकली. वी विल प्ले क्रिकेट, फ्यूचर सिंपल टेंस. खदीर, वी विल हैव बीन प्लेइंग क्रिकेट फॉर वन आवर, फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस. इज ही करेक्ट? या फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, वेरी गुड. नेक्स्ट, वी विल बी प्लेइंग क्रिकेट. मसूद, we will be playing cricket, future continuous tense. Our cameraman thinks that he is not a part of class. Okay, I'll be asking you questions also, be ready. Okay, future continuous tense we will have, future perfect tense. Okay, we are done with the class. Now it's homework time. As I told you, this topic happens to be a daunting one. Bahut mushkil hai, ek baar samajh nahi aati. You need to watch the video two times or three times if necessary. First of all, what tenses likhiye baith ke. Today we wrote two sets likhe apne. Ek he kya likhe aur ek we kya likhe. Wo do likhne ke baad ye homework kariye aap log. Write sets of 12 tenses with these sentences. The first sentence is he reads a book. Second sentence is you make tea. Third one, I learn English. Fourth one, Ali takes medicine. मतलब अब he reads a book जो है ना, तो 12 लाना इसके. कैसा? पहले present simple tense he reads a book, वो book पढ़ता है. Present continuous tense he is reading a book, वो book पढ़ रहा है. Present perfect tense he has read a book, वो book पढ़ चुका है. वो जो he plays cricket था ना, वो same formula में इसको apply करना, इसमें formula हो. वो एक सामने formula रख ले के दिख ले के. तो first of all you need to write द क्लास वर्क, जो क्लास में करें हम लोग दो सेट्स, वो दो सेट्स करना. वो करने के बाद ये पूरे कर सकते हैं आप. एंड आई कैन टेल यू इट विल टेक यू मोर देन वन आवर. वो टाइम लगता है करना आपको सब इसको. ओके, गिव योर टाइम, मेक एफर्ट्स, इंशाल्लाह लर्निंग विल बी इजी एंड एंजॉयिंग. टेंसेस हैपेंस टू बी इंटीग्रल पार्ट ऑफ इंग्लिश, बहुत जरूरी टॉपिक इंग्लिश की है. ओके, तो सीखिए, होमवर्क करिए. आई नो इट टेक्स टाइम, बट इट्स ऑल्सो अ फैक्ट दैट आई हैव नॉट गिवन यू होमवर्क फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम. एग्जाम में तो होमवर्क नहीं मिला, खासकर मैं जो ऑनलाइन स्टूडेंट जो है ना, एक तकरीबन 10 दिन से तो होमवर्क नहीं मिला इन लोगों. तो यू आर फार्मी डेज आर ओवर, आपके खुशी के दिन जो दिन तक खत्म हो गए, फिर से होमवर्क शुरू हो गया. तो अगेन वो जो होमवर्क का आपको रिमाइंड कर दे रहा हूं मैं, आपको कॉमेंट सेक्शन के अंदर आपका नाम लिख के, होमवर्क की हेडिंग लिख के, ये पूरे चार के सेट्स लिख के भेज रहा है. टेंस का नेम आएगा, सेंटेंस आएगा, मीनिंग हर एक में. तो 12 टेंसेस आएंगे, 12 सेंटेंसेस और 12 मीनिंग्स. पूरा एक सेट है तो आपका ऐसा, एक सेट इसका, एक इसका, एक इसका, एक इसका, ऐसे 4 सेट्स आप कमेंट में क्या शेयर करिए मुझे. ओके, यू आल्सो राइट इन योर बुक्स. एंड टुमारो एट द इन द बिगिनिंग ऑफ द क्लास आई मे आस्क एनीवन ऑफ यू आके या ठहर के ये टेंसेस सुनाना बगैर देख के. टेंस नेम, सेंटेंस, मीनिंग तो लिख के याद भी करना है. आप भी जो ऑनलाइन स्टूडेंट्स है, लिख के याद भी करना है इसको, बिकॉज वी आर हियर टू इम्प्रूव आवर फ्लुएंसी स्पोकन इंग्लिश. तो लिखना कम है, बोलना ज्यादा है, याद करना ज्यादा है. Okay, I hope you do the homework and you drop the homework in the comment section. Okay, that's it. Let's call it a day. Until the next class, Assalamu alaikum.